एक तोते ने ट्रेन की पुरानी पटरी पर एक सूखता हुआ नीम का पौधा देखा। तोते ने उस पौधे को पानी दिया और उसकी देखभाल की। कुछ दिनों बाद वह पौधा एक नीम के पेड़ में बदल गया। तोता उस पेड़ पर घोंसला बनाकर रहने लगा और उस घोंसले में बहुत सारे अंडे दिए। कुछ दिनों बाद उन अंडों से प्यारे बच्चे निकले। एक दिन तेज हवा से वो पेड़ टूटकर गिर गया। तोता उदास हो गया, लेकिन कुछ दिन बाद उसी टूटे हुए पेड़ से एक नया नीम का पौधा निकला और एक बड़ा सा पेड़ बन गया। तोता उस पर घोंसला बनाकर रहने लगा। फिर भी तोता रोने लगा, क्योंकि आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।